तो मेरे चैनल में आप लोगों का मैं स्वागत करता हूँ। तो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बढ़िया होंगे। तो आज मैं आप लोगों को ले आया हूँ अपनी दुकान पे और डीजे रिलेटेड मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो मैं इसमें बना रहा हूँ मोबाइल का, देख सकते हैं मोबाइल का ये जैक बनाना है, लैपटॉप जैक जिसको बोलते हैं। तो उसमें देखिए दोस्तों, ये है मेरा हाईगेन और जैक। मेल और जैक जिसको बोलते हैं। तो यहाँ पे दिखाते हैं किस प्रकार से कनेक्शन किए हैं। देखिए, इसमें है जैक में भी वही सेम ग्राउंड और ब्लैक वायर, और चलिए फीमेल सॉरी मेल एक्सएलआर तरफ दिखाते हैं यहाँ पे किस प्रकार से जोड़े हैं। यहाँ पे ग्राउंड वायर एक नंबर में देख सकते हैं, ग्राउंड वायर दिख रहा होगा, अगर नहीं दिख रहा है ग्राउंड वायर एक नंबर में है, और रेड वायर 2 नंबर में, और 3 नंबर पे है ब्लैक वायर। सब में स्लिपिंग पैप मार दिए हैं। फिर से मैं बताता हूँ, ग्राउंड वायर 1 नंबर में हम दिए हुए हैं, और रेड वायर जो है मेरा 2 नंबर में है, 3 नंबर में मेरा ब्लैक वायर है, और उधर जैक तरफ ग्राउंड और ब्लैक को एक जगह दिए हुए थे और रेड को एक जगह। तो चलिए, ये अच्छी क्वालिटी का जैक है तो जल्दी ख़राब होता नहीं है। इसको टाइट कर देते हैं। टाइट हो गया मेरा। यह है मेल और जैक टू जैक जिसको हम बनाए हैं। कनेक्शन में बहुत ही ज़रूरत पड़ता है ये वाला का। तो चलिए और दिखाता हूँ आप लोगों को मैं। तो दोस्तों देखिए, बहुत ही अच्छा वायर है जिसका हम एक्सएलआर टू एक्सएलआर बनाए हैं, मेल फीमेल। बहुत ही सुंदर वायर 2 गइये वाला बनाए हैं। देखिए, बहुत ही प्यारा लग रहा है। इसका कनेक्शन मैं आप लोगों को खोल के दिखाता हूँ। कुछ देर इसको पहले बना चुका हूँ। देख सकते हैं, बहुत ही खतरनाक लुक में है वायर, इसका बहुत अच्छा है। देखिए, चलिए मैं दिखाता हूँ आप लोगों को इसका वायरिंग किस प्रकार से किया गया है। दिखने में तो बहुत ही सुंदर प्यारा लग रहा है, क्योंकि अभी मिस्त्री के पास लेने जाते हैं तो 2 मीटर वायर रहता है। उसमें लगभग हम लोगों को पैसा 350 से 400 रुपया एक पीस का ले लेता है। तो सोचे क्यों ना अपना ही से मैं कीन के ख़रीद लेता हूँ, और वायर भी ख़रीद के, सोल्डिंग वायर सब लेके मैं खुद ही बना लेता हूँ, और खुद ही बनाया हूँ। बहुत ही सुंदर लग रहा है, आप लोग देख सकते हैं। दोस्तों देखिए, मैं बता रहा हूँ आप लोगों को किस प्रकार से इसका वायरिंग किया गया है, मेल फीमेल एक्सएलआर टू एक्सएलआर का। दोनों तरफ खोल लेता हूँ। ये हुआ फीमेल, ये हुआ मेल। दोनों में एक नंबर में ग्राउंडिंग वायर दिए हैं। देख सकते हैं, ये दे है ग्राउंड वायर, और जो मेरा ये है 2 नंबर में हम दिए हैं रेड वायर को दोनों तरफ, और 3 नंबर में ब्लैक वायर। और फिर से बताता चलूँ कि 1 नंबर में ग्राउंड को हम दिए हैं, 2 नंबर में दिए हैं रेड को, और 3 नंबर में दिए हैं ब्लैक वायर। दोस्तों आप लोग समझ गए होंगे। देख के खुद जो बनाते हैं, जिसको पैसा बचाना है मिस्त्री से, तो खुद बना सकते हैं।
क्योंकि पहले ख़रीदते थे हम तो बहुत ही पैसा ले लेता था, लगता था हमको, और ले लेता भी है। तो इसलिए हम खुद से ही खरीद लेता हूँ सामग्री और खुद बनाता हूँ अपने यूज के लिए। कोई कोई बोलते हैं बनाने तो बना भी देते हैं। तो मैं खुद से बनाता हूँ तो बहुत ही अच्छा रहता है अपना बनाया हुआ। चलिए इसको टाइट कर देता हूँ फिलहाल। और एक मोबाइल जैक बनाएंगे, उसका मैं वीडियो भी बना दूंगा बहुत ही जल्द, ताकि जो साउंड वाले भाई लोग नए होंगे वो लोग समझ सकेंगे, जान सकेंगे कि ये मेरा हो गया ये 60 रुपया का, बहुत ही अच्छा है। एक पीस 60 रुपया का, और वायर हो गया 25 रुपये मीटर, 2 मीटर है तो मेरा 120 रुपया हो गया दोनों में। और इधर 50 रुपया, 170 रुपया में मतलब मेरा कंप्लीट ये हो गया मेल फीमेल XLR। और अभी लेने जाते हैं तो मेरा कम से कम लग जाता है 350 रुपया एक पीस का। तो इससे अच्छा क्यों ना मैं बना लूँ, पैसा बचत मेरा हो जाएगा, सोचा और मैंने बना लिया। तो चलिए फ़िलहाल वीडियो में यहीं तक ख़त्म करते हैं। सॉरी, ख़त्म नहीं, आप लोग को दिखाता हूँ कि कितना सारा मैं अपने से बनाया हूँ जैक टू जैक XLR। तो चलिए दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, ये मेल टू XLR और ये जैक टू जैक 2 को बनाए हैं, ये 4 को बनाया है मेल टू जैक, और XLR टू XLR मेल फीमेल 2 पीस बनाए हैं, जो कि इन सभी का कॉस्ट लगभग चल जाता मतलब वही 25 से 3000 के बीच में प्राइस। तो मैं खुद से बना लिया हूँ बहुत ही कम दामों में। तो दोस्तों देख सकते हैं बहुत ही अच्छे दिख रहे होंगे। इसको टेस्ट भी कर लेंगे और दिखाएंगे आप लोगों को किस प्रकार से है। तो आज की वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।